बहुत ही सुंदर पर्यटन स्थल है पंचघाट वाटर फॉल्स है। ये है हम लोग का देसी वाला नेचुरल स्विमिंग पूल। जब आप लोग आए तो एक्स्ट्रा ड्रेसेस साथ में लाएं, इसी में डूब कर नहा कर एंजॉय कर, यही है हम लोग का। सो फ्रेंड्स, इतना बड़ा स्विमिंग पूल, इतना बड़ा, चारों तरफ जंगल और बीच में है ये और इस फॉल में नहाइए और मजा करिए। 8 फरवरी है तो कपल्स के लिए ये पूरा एरिया पिकनिक के लिए है। आए हैं हम मुरहू के सीईओ हैं। ओह माय गॉड, गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। देखिए यहाँ लोग गंदगी फैला रहे हैं, इसके लिए भी थोड़ा सा जागरूकता करो। सो फ्रेंड्स, और हम लोग साथ यहाँ सीईओ सर जुड़े हुए हैं, मुझे पता नहीं। देख सकते हैं स्लाइडर्स है।